क्या ऐसी रिंग लाइट अनबॉक्सिंग कभी देखी है जिसमें हम, मम्मी, भाई एंड बहन साथ में हो? चलो दिखाते हैं। हे गाइस, मेरा नाम है रिया। मैंने मंगाया एक रियो की रिंग लाइट जो काफी अच्छी है गाइस। मैंने इस रिंग लाइट को 1200 रुपए में फ्लिपकार्ट से मंगाया है एंड इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। विदाउट रिंग लाइट में वीडियो की क्वालिटी देख लो एंड अब इसकी क्वालिटी देखो कितनी अच्छी हो गई। रिंग लाइट से बहुत अच्छी हो जाती है गाइस वीडियो की क्वालिटी। मैंने ये रिंग लाइट अपने पॉकेट मनी से ली है। अगर आपको लेना है तो आप भी ले सकते हैं। मुझे एक रिंग लाइट बहुत दिनों से चाहिए थी गाइस एंड फाइनली मुझे ये मिल गई। वैसे रिंग लाइट की बात काफी हो गई, अब करते हैं ट्राइपॉड की बात। एंड गाइस, ट्राइपॉड की क्वालिटी भी काफी अच्छी है। वैसे मुझे समझ नहीं आ रहा था कि इसे खोलना कैसे है एंड मैंने मेरी बहन की हेल्प से इसे खोला। हमें इसे फिट भी करना नहीं आ रहा था अच्छे से। तो फाइनली गाइस, हमने इसको सेट कर लिया है। तो आज के लिए इतना ही, टाटा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एंड हाँ, सब्सक्राइब जरूर कर देना।